औज़ुबिल्लाहि अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, प्यारे अजीज देखने वालों, बहनों, भाइयों और सब तमाम जो आपको देखते हैं और उनको वॉच करते हैं प्रोग्राम को, बहुत बहुत मेहरबानी आपकी। बहुत खुशी होती है, आप कमेंट आते हैं, बहुत कमेंट सुनकर मुझे बहुत खुशी आती है। चाहे उसमें हमारी तनकीद बर तहमीर होती है ना, क्योंकि आप थोड़ा लिखते हैं तो उसमें हम अमल करते हैं। आप लिखते रहें, ये सही बात है। ये जो अभी मैं कुछ लिखकर हमारे आज दोस्तों कुछ कमेंट किया, Q&A मुख्तसर हमारी हाँ, वीडियो है। वो दोस्तों ने किए हैं, वो इसलिए कि मैंने कहा उनको जवाब देना लाजमी है। उसमें सोनू भाई ने लिखा है कि आप बात नहीं किया करते, और वीडियो में बात नहीं किया। सोनू ने कहा है कि दुख हुआ है, हमें वो सोनू कह रहे ने हैं। कहा है कि दुख हुआ है। दुख नहीं होना चाहिए बच्चा, हम बात करेंगे और बात करते रहते हैं। और इसके रद्द अमल में हमारे एक भाई इल्ताफ अहमद, पता नहीं क्या नाम, हाँ इल्ताफ अहमद भाई ने कहा है कि तो आप खाते वक्त जो है ना बोलते हैं और और रोटी खाना नहीं आती, और अपडेट करें इस बात को। तो भाई रोटी कैसे खाना नहीं आती? जैसे रोटी आदमी खाते हैं, वो ये ओरिजिनल तरीका है, इसमें कोई कटिंग वगैरह नहीं है। हम हमारा उसका नाम भी है अच्छा क्या नाम है, सादा लोग, सादा लोग और शानदार खाना। शानदार खाना। चैनल का नाम उस्ताद ईटिंग है। वो उस्ताद भी ईटिंग हमारे भाई सब्सक्राइबर है, वो आपका भी जैसे हुक्म, आप सब्सक्राइबर जो हमारे। अभी अब्दुल साहब ने कहा, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, पहले तो और वालेकुम आपका सलाम। लिखा है कि आई एम हैंगी फॉर ऑफ यूर फैन। थैंक यू वेरी मच, आप बड़ी मेहरबानी, आप बहुत अब्दुल रहमान भाई कह रहे हैं कि हाँ, मैं आपके आपके मतलब फैन हूँ। हाँ, आपका बड़ा शुक्रिया, आप हमारी वीडियो दिल से देखते हैं। आपको भी सलाम, वालेकुम सलाम, दिल का से शुक्रिया। बहुत आज बहुत की शुक्रिया, वीडियो बहुत में, बहुत ईटिंग वीडियो में, ये मुर्गी का सालन और आलू मिक्स है, हाँ और वो खरबूजा है, हाँ और ये मिठाई है कुछ। आज आज मुंह मीठा भी करना है क्योंकि अच्छा हाजमा हो जाए। हाँ और ये वाइट चावल है, हाँ, और ठंडा पानी रोटी है इसके साथ। ईटिंग बिस्मिल्लाह करके शुरू करते और हैं। मेरे लिए ठंडा पानी भी ठंडा पानी मैंने कह दिया ना पहले, कह दिया। कह दिया तो बस। ये मिठाई किस खुशी में? और वो मीठा करेंगे ना, वो अच्छा, वो हाजमा खाने कैसे, के बाद हाजमा होता है। कैसे होगा वो देखो। बहुत अच्छी चीज़ है भाई, बिस्मिल्लाह। आज तो आज मेरे ख्याल चीजें में ज्यादा है माशाल्लाह। आज बहुत चीज़ें। आप नज़दीक होते तो आप आपको सब खिलाते। कट्टे कट्टे खाते। बहुत अच्छी चीज़, आज तो बहुत शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्तावन साहब, जो जो खाना खाते हैं ना, ये हमारे जो है ना स्टाइल ऐसा है। अगर अगर ये आपको पसंद नहीं है तो फिर आप बताएं कमेंट में। शुरू से स्टाइल ऐसा होता है। क्योंकि हम आपको क्योंकि हम नए हैं ना, इसलिए हमें आप जैसे आप हमें वो देते जाएंगे, गाइड करते जाएंगे, इंग्लिश में कहते हैं ना, हम वैसे ही चलते जाएंगे इंशाल्लाह आपकी हुक्म के मुताबिक। इंशाल्लाह हाँ। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इसमें नमक कम है सालन में। ये इकट्ठे होकर ये इंतजाम हमारी मैडम ने किया है, बहुत अच्छे तरीके से। आज तो राजी है, ऐसे तो बिरयानी राजी नहीं होती है, ये राजी हो गई है, इतना तो सामान दिया है। और दूसरा बाबा अली जान लेकर वो आया है, बड़ा बेटा मेरा है, जो आपके कैमरे को मॉनिटरिंग करता है हमारे प्रोग्राम को। मसीह बहुत अच्छी सोच हो रहा है। अरे रिजवान, ये हमारे साथ ही होता है अलहमदिल्ला, बेटा है मेरा वीडियो चल रहा छोटा। है, थोड़ा दे दो और नमक ले लो। अब नमक अब हाँ नमक किस चीज में नहीं हो तो मजा नहीं आएगा। ऐसे नहीं करो, ये खरबूजे में डाल दिया सारा। नहीं, हम इसमें डाला है नमक, साल में होता है, खजूर में क्या? उसमें चला गया थोड़ा। क्या है, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ चलो खैर। हाँ, गर्मियों का मौसम है, जितना नमक खाने के फायदा है। क्योंकि हम कहते हैं ना, नमक की दाल है, जिसका नमक खाते हैं उसका शुक्रिया अदा करते हैं। मैं इधर ईटिंग कर रहा हूँ।
आज बाबा अली जान के शुक्रिया। कैमरे के पीछे वो एडिटिंग कर रहा है हमारा कैमरामैन, बाबा जी आपको जान नजर पीछे नहीं आ रहा है। एडिटिंग कर रहा है और सामने नहीं आता, लेकिन मैचिंग कर रहा है ना, इधर बैठेगा तो वो बंद हो जाए। आप पता है मोबाइल खराब है मेरा। बिस्मिल्लाह। बहुत मजेदार खाना है, ताजा ताजा पका हुआ है, गरम भी है, हाथ कर रहे हैं। हाँ। बराबर सफा बराबर। असल में हम कह रहे हैं कि सोच रहे हैं कि कल वाली वीडियो में बैंगन तले हुए थे, कैसे ये सही है। उस टाइम देखना कैसे लग रहा है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अभी गर्मी आने स्टार्ट हो गई। हाँ, बहुत गर्मी है, गर्मी स्टार्ट हो गई है हमें। माशाल्लाह। दूसरी तरीके वैसे भी थोड़ा थोड़ा हमारा इलाका थोड़ा ठंडा है अभी तक, ठंडा है। इतनी मतलब गर्मी नहीं आई है। जो तो बैठे हुए हैं यहाँ पे, जब बिजली आ जाए तो सही है। क्योंकि कमरे में जरूर वो एक होता है, वो बंद होता है, उसमें गर्मी होगी जरूर हाँ, है। बिजली का टाइम खत्म हो गया जब आए। कुछ दिन बारिशें चली, इतना मौसम तेज वो था, मैंने कहा तो सर्दी वापसी आ गई है मुल्क में। रोटी फिलहाल है पड़ी हुई है, लेंगे। देर से करेंगे तो ज्यादा सो जाएगा, तो सोनू सो जाएंगे। हाँ सुन फिर जल्दी करें, आज थोड़ी देर हो गई। तो जय हो गई। ये आज अप्रूव नहीं होगा, कल को होगा। हाँ। मेरे हिसाब से कल से मतलब कल मैं कह रहा हूँ भर रहे हैं रात को, इसलिए देर हो गई है भरने। आज की ज्यादा है। देख लेंगे। माजरत है आपको, क्योंकि हम आज देर हो गई हमें, कब देर हो जाती है। कभी कभी हो जाती है देर भरने में, क्योंकि आपको हमने 7 का टाइम बता दिया है, हम 7 को भेजते हैं, 7 बजे। चलो। हाँ ऐसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसे अब वो समझ रहे होंगे ये शानदार खाना कौन सा खा रहे हैं। भाई वो शानदार नहीं है, बस वो लोग जो है ना हमारे, हम जितनी हैसियत है ना वही है। हाँ, ये ताकतवर हमारे लिए भी शानदार है। ये भी शुक्र है अल्लाह का, अल्लाह का ताला का। खा सकते हैं, और बीमार हो जाए फिर एक लुकमा में खाए। हाँ उस्ताद है, हम मुर्गी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। स्कूल के टाइम में वैसे कहते हैं मुर्गी, मुर्गी वाला उस्ताद मुर्गी के पास हुआ है, तो मुर्गी खा दे देगा, हम भी हो गए। दोहरा पुरानी बात लेता रहे। पूरे साल में एक मुर्गी मांग देते तो कहना नहीं जाता है, हमें उस्ताद मुर्गी मांगे। उस दौर में पढ़ाई भी अच्छी थी। हाँ वही बात है, उस्ताद का इस्लाम था। मुर्गी इसलिए मांगते थे कि उधर देसी मुर्गी अच्छी होती थी, दोस्ती उस टाइम खाने में मजा आता हाँ, था। वो ऐसा इलाका था कि शागिर्द भी जब वो देहात के थे ऐसे। वो भी एक साल के अंदर माशाल्लाह उस्ताद लालची नहीं होते, वो शौक से उनकी मेहनत होती है। मेहनत होती है। असल में देखा जाए तो पहला वाहिद चीज है उस्ताद, जो आदमी पढ़ लिख के ऑफिसर कैसे बनता है, आदमी आगे तरक्की कैसे करता है। उस्ताद पढ़ाता है ना, हमें लफ्ज पढ़ाता है, सिखाता है, किताबें पढ़ाता है। मतलब हम उस्ताद की पढ़ाई से हम ऊपर आते हैं, हम मतलब नौजवान कामयाब हो जाते हैं। उस्ताद वही उस्ताद होता है। उस्ताद वही उस्ताद होता है। उस्ताद क्या करे। वैसे कहते हैं कि शायर उस्ताद की अजमत को तराजू में ना तोलो, उस्ताद की अजमत को तराजू में ना तोलो, उस्ताद तो हर दौर में अनमोल रहा है। ऐसे ना, उस्ताद हर दौर में अनमोल होता है, जैसा भी हो। उस्ताद बोलो नहीं बोलो, तुम तो बैठा है कहेगा, दूसरे भी कहे।
क्यों नहीं कहेंगे? हमारे उस्ताद हैं। हमारे भी उस्ताद हैं, आप किसके उस्ताद हो? हम्म, आप सबसे पहले मैंने कहा कि पहले दुनिया में उस्ताद हैं माँ बाप। मानी खा हमें लिया। चलना सिखाते हैं, हमें उठना बैठना, ठीक है ना, उठना बैठना चलना घूमना सब चीज माँ बाप सिखाते हैं। पहले उस्ताद दुनिया के माँ बाप हैं। हम्म। अभी उस्ताद ऐसे करते हैं, इसको इसमें डालते हैं, ठीक है? हम दूसरा उस्ताद है सालन में चावल हाँ ये खिला दे रही है क्या? ये खाए ना बचा। पापा का अच्छा वो वाला, अब इसको धक्का नहीं दे, नहीं भाई डालो डालो सारा डालो। नहीं थोड़ा थोड़ा ये खराब हो जाएगा हाँ तुम ऐसे करो। अब और ये निकाल दो थोड़े क्यों कंजूस पाई कर रहे हो? सारे मैं डालो। थोड़े खाता हूँ हाँ, ये वाला। खांसी होती है और कैमरे ये बूटी तो मेरे तरफ आ गई, ये क्या मसला है? बूटी तो उठाओ ना। बूटियों पीछे ऐसे ये देखो नहीं हटा है, बूटी नहीं है। मैंने गलती हो गई। बूटी कहती तो खाओ भी नहीं इतना ज्यादा खाते हो बूटी दे दोगे हाँ इधर देखो दिखाओ ऊपर। भाई ये खाली हो गया ये मुझे दो। ये उठाओ है। चावल हाँ तो बिरयानी समझ खा रहा हूँ मैं बिरयानी हो गई गोश्त हुआ है चावल है बिल्कुल अच्छा। वाह सुभान अल्लाह अल्लाह ताला। लाख लाख एहसान इसके बाद तरबूज है। इधर लाओ थोड़ा। खरबूजा भी खाना है। बस अभी थोड़ा मीठा खाएंगे। वैसे ये खा लिया, अभी थोड़ा मीठा खाए हैं या पानी पिए तो खरबूजे पानी पी ले। ये खाना ये बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऊपर चढ़ रहे हैं चावल, तेज खाए। बस पानी पियो ठीक हो जाए वाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अब लगते हैं इसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए कैसे इसमें नमक डाला है और नमकीन हो गया। नमकीन के तरह से नमकीन खरबूजे नहीं और क्या मीठे खरबूजे माशाल्लाह माशाल्लाह। ये सुभान अल्लाह। बीजे क्या कुदरत है अल्लाह। अल्लाह ताला की क्या कुदरत है। वाह तुम कौन कौन सी परवरदिगार की नेमत को जुटलाओगे? अभी यही आ रहा है। आज मोड़ा सूरत है क्या क्या चीजें हमारे लिए अल्लाह ताला ने बनाई है दुनिया में। मुख्तलिफ माशाल्लाह। आम खरबूजे तरबूज ये दो नहीं तो मैं कहा जाऊंगा। मिठाई बेकरी वाले बनाई। नहीं मिठाई बेकरी वाले बनाई है। उसको लगा नहीं मुझे। क्यों है? पूरा निकाल होता है कैसे फुल हो गया वैसे कपड़ा लगा ओ पानी लगाऊंगा। हाँ लिमिट के मुताबिक हाँ ऐसे करो को पहना कर गोली मुंह में ऐसे करो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अब करते हैं मिठाई की क्योंकि मीठी चीज खाने से हाजमा भी होता है पहले भी मीठी चीज हमने खाई, हाँ। अभी और मीठी खा सकते हैं। कौन तो सी देखें मीठी? कैसे लग रहा है। कौन सी मिठाई ये मिठाई हाँ ये मिठाई चेक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुझे पता हो तो मिठाई माशाल्लाह। मिठाई से रोटी खा दे माशाल्लाह पहले हमें पता ही नहीं था। मिठाई से रोटी खा दे आप सादा लोग तो वैसे भी हैं वाह वाह ये क्या है रसगुल्ला। रसगुल्ला है। रसगुल्ला कौन है क्या है रसगुल्ला रसगुल्ला हाँ। मैं रसगुल्ला हो गया रसगुल्ला नाम ऐसा होता है कोई नौजवान ये है ना हमको तो पता नहीं चलता कोई पता नहीं कौन कौन से हमने पढ़ा है बहुत बच्चों को 29-30 साल पढ़ा है
अभी बेटे मेरे हंसते हैं कि तुमको नाम नहीं आता, तो उस जमाने नहीं था ना। ये क्या है? ये मिठाई है, ये नाम मुझे चोकड़ा खाओ, मैंने नहीं खाया है, कैसी क्यों दिखाई है? दे? आधा आधा मुझे पसंद है वो। फिर काट, ये काट काट कर थोड़ा खाओ। ना हुआ पाया। चेक करा लो बस। हाँ। एक मिनट, मैं वो जैसे दावत नहीं देते हैं इसको, मैं हाथ से खिलाऊंगा आपको। छोड़ो छोड़ो छोड़ो, रखो मुझे दो। क्यों? ये सारी खाओ। ए, हाथ नहीं खाओ। हाँ, कौन सा क्रिकेट मैच जीत कर आए हैं? हाँ, कुछ दिल कहती है, जो सब्सक्राइबर देख रहे हैं ना, वो सामने होते ऐसे खिलाते हैं उसको, सोनू को। सोनू को। सोनू सामने होता तो ऐसे खिलाता है। अली दादा तीनों भाई होंगे ऐसे खिलाता है। जो कमेंट करते हैं, दिल कहता है जो comment सब्सक्राइब करें। करते हैं, देखते हैं, दिल कहता है वो हमारे सामने हो, ऐसे खिलाऊं उसको खुशी से। अब्दुलरहमान भाई को, उनको बहुत अब्दुलरहमान को खिलाओ, बहुत। बहुत सब्सक्राइब है। और दूसरा कौन सा है? अल्ताफ भाई, इल्ताफ मोहम्मद भाई, अल्ताफ भाई, उसको मिठाई खिलाएंगे। इंशाल्लाह सामने होते तो हम्म। इंशाल्लाह खिलाते। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। और अल्ताफ भाई है हमारे, जो हैं सोनू भाई हैं, और और क्या नाम है? अब्दुल रहमान, अब्दुलरहमान है, और दूसरा कौन सा है? अली रजा साहब। अली रजा, हाँ, उनके लिए दीगर बहुत सारे व्यूज करें, सबका सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, दिल से शुक्रिया। बिल्कुल खुश हैं। आप गिला लिखें या उसमें हमारे कमेंट गलत भी दें, अगर गलती है तो गलत दें, बिल्कुल दे सकते हम हैं उसकी कोशिश करेंगे को खत्म कर दें। इंशाल्लाह। ये आपके लिए, आपके लिए आपके लिए चला गए। आप खुश तो हम खुश, बिल्कुल। आप खुश नहीं होंगे तो हमारा तो नहीं है। और गलतियां और ऑब्जेक्शन, जो ऑब्जेक्शन इंग्लिश में गलती को कहते हैं, कोई भी गलती हो हम कमेंट कर दें, हम खुश होते हैं इसमें। बिल्कुल। ठीक है, इस साथ आज की मीटिंग खत्म करते हैं। खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज।